के बराबर किसी की खराब नहीं। कई बार ट्राई करने के बाद भी रिंग पिंजरे में फंस ही नहीं रही थी। रस खाकर ओनर ने पिंजरा थोड़ा पास कर दिया, मगर फिर भी उसका निशाना बार-बार ऐसे चूक रहा था जैसे रिंग को पिंजरे से एलर्जी हो। पिंजरा पावेदू उसका निशाना लगने का नाम ही नहीं ले रहा था। थक हार कर ओनर ने पिंजरा इतना पास कर दिया कि अब तो निशाना लग जाना ही चाहिए, मगर अभी भी लट निशाना नहीं लगा पा रही थी। अब तो इतनी कम दूरी थी कि बस थोड़ा सा ही हाथ बढ़ाना था। लेकिन हैरानी तो तब, इतना पास करने के बाद भी निशाना नहीं लगा। फिर क्या था, ओनर ने खुद ही पिंजरा उठाकर दे दिया, तब जाकर कहीं लड़की का